आखिर हमें खांसी क्यों आती है? चलो जानते हैं। खांसी फेफड़ों से हवा का अचानक निकलना होता है। यह फेफड़ों को साफ करने और फेफड़ों को सांस लेने में लिए गए कणों से बचाने के लिए करती है काम। ज्यादातर खांसी 3 हफ्तों में ठीक हो जाती है और कोई इलाज की जरूरत भी नहीं होती। हालांकि अगर खांसी लगातार हो रही है तो प्लीज डॉक्टर से सलाह जरूर लें। और खांसी प्रोडक्टिव या सूखी हो सकती है। सूखी खांसी में छाती से कोई आवाज नहीं निकलती और ना ही कफ निकलता है। और ज्यादा जोर से खांसने पर मांसपेशियों की पसलियों में खिंचाव हो सकता है, जिससे छाती में दर्द हो सकता है। लाइक एंड सब्सक्राइब।